नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित है और आप देख रहे हैं मोहित टेक में आपका स्वागत है। तो आज हम बिल्ड करने वाले हैं 4K गेमिंग पीसी विद फुल सेटअप, यानी सारी चीज़ों के साथ कीबोर्ड, माउस, यूपीएस, पावर सप्लाई, मॉनिटर, सब चीज़ों को लिए करने जा रहे हैं। तो ठीक है, आप मेरे साथ बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं सीपीयू की। सीपीयू के लिए हमने चूज़ किया है i7-7700K, जो कि बहुत ही बेहतरीन सीपीयू है गेमिंग के मामले में। इससे ज़्यादा एफपीएस कोई अभी तक देता नहीं है गेमिंग के मामले में। तो ये हमारा बिल्ड 4K गेमिंग के लिए है और थोड़ी बहुत एडिटिंग के लिए भी है, लेकिन मेन स्ट्रीम गेमिंग के लिए है। तो हमने चुना है i7-7700K को। इसमें 4 कोर हैं, 8 थ्रेड हैं, 4.2 GHz का इसका बेस क्लॉक है, 4.5 GHz का इसका टर्बो क्लॉक है। और दोस्तों, आप इसे आसानी से 4.8 या 4.9 तक ओवरक्लॉक कर सकते हैं लिक्विड कूलर के साथ। और ये लिक्विड कूलर के साथ नहीं आता, मतलब किसी भी कूलर के साथ नहीं आता है, फैन के साथ नहीं आता है। तो इसके लिए आपको अलग से लिक्विड कूलर लेना पड़ेगा, जो हम आज लेंगे। दोस्तों, इसकी प्राइस की बात करते हैं तो है 25,800 रुपये। दोस्तों, कूलर की बात करते हैं तो कूलर के लिए हमने चुना है कूलर मास्टर लिक्विड प्रो 240, सॉरी प्रो नहीं है, 240 है, जो कि बेहतरीन सीपीयू कूलर है। और ये AM4 को भी सपोर्ट करता है। दोस्तों, अगर आप भविष्य में कभी AM4 सॉकेट पे जाना चाहें, यानी राइजन पे जाना चाहें बिल्ड पे, तो आप उसको वो तब भी काम आ सकता है, इसलिए हमने इसको चुना है। और दोस्तों, इसकी कीमत है 7,950 रुपये। तो दोस्तों, ये था हमारा लिक्विड कूलर। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले कंपोनेंट की ओर। दोस्तों, अगला पार्ट है हमारा मदरबोर्ड। मदरबोर्ड के लिए हमने चूज़ किया है Gigabyte GA-Z270X गेमिंग 5। क्या बात करूं इसकी, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही आकर्षक मदरबोर्ड है। एक तो एलईडी है इसमें पूरे में, रैम स्लॉट्स में एलईडी दी गई है, एक्सेंट एलईडी दी गई है, और पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट के बाद एलईडी दी गई है। आरजीबी है, जो कि बहुत सारे 16 मिलियन कलर्स हैं जिसमें बदलते रहते हैं। आप कैसे भी लगा सकते हैं उन्हें, एक कलर लगा सकते हैं, बदल कर लगा सकते हैं, और जैसा चाहें वैसा लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा मदरबोर्ड की स्पेक्स के बाद बात कर लेते हैं। इसमें दोस्तों 64 GB तक मेमोरी सपोर्ट करता है। 4 स्लॉट हैं इसमें, एक में 16 GB की लगा के आप 64 GB तक लगा सकते हैं। इसमें मैक्सिमम मेमोरी 32 मेगाहर्ट्ज़ तक ये सपोर्ट करता है ओवरक्लॉकिंग मेमोरी को। दोस्तों, इसमें USB 3.1 जनरेशन 2 के 2 पोर्ट हैं, USB डेकअप 2 के 2 पोर्ट हैं, USB 3.1 के टाइप A का पोर्ट है, टाइप C का भी पोर्ट है। और दोस्तों, इसमें M.2 के 2 स्लॉट हैं। और बस यही इसकी स्पेसिफिकेशन है। बहुत ही बढ़िया बोर्ड है, साउंड बहुत बढ़िया है, और क्वालिटी तो आप जानते हैं गीगाबाइट का औरस है, तो बहुत ही अच्छा होगा। दोस्तों, इसकी प्राइस की बात करते हैं तो इसका प्राइस है 17,690 रुपये वेदांत कंप्यूटर्स पे, जो कि सबसे सस्ता प्राइस है। अब सभी साइट्स पर AMD कंप्यूटर्स में लेके अमेज़ॉन से लेके हर किसी साइट पर सबसे सस्ता साइट है वेदांत कंप्यूटर्स। आप इनसे कभी रखिए, और इनका आइटम भी आउट ऑफ स्टॉक जल्दी नहीं होता है, काफ़ी अच्छी स्टोर है, तो आप इसको ट्राई करके देखिए। दोस्तों, अगला पार्ट है रैम के लिए हमने चूज़ किया है ADATA की XPG Z1 सीरीज़ की 8 GB की 2 स्टिक, यानी कि 16 GB DDR4 2800 मेगाहर्ट्ज़ की रैम। दोस्तों, एक 8 GB की रैम का प्राइस 5,480 रुपये है। तो दो यानी पूरी किट का प्राइस हो गया 10,960 रुपये, यानी कि लगभग 11,000 रुपये। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अपने अगले कंपोनेंट की ओर। दोस्तों, अगला पार्ट है हमारा SSD के लिए हमने चूज़ किया है M.2 NVMe VNAND 3D NAND वाली ADATA की 512 GB की सॉलिड स्टेट ड्राइव, जो कि बहुत ही प्लेंटी ऑफ स्पेस है इसके साथ। 512 GB काफ़ी होते हैं दोस्तों। इसमें आप 1-2 गेम इंस्टॉल कर सकते हैं। विंडोज़ तो इंस्टॉल करेंगे। इसमें माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिस है, प्रीमियर प्रो वगैरह है। अगर आप एडिटिंग करते हैं तो उसके सॉफ्टवेयर पर चलाएंगे तो बहुत तेज़ चलेंगे, काफ़ी अच्छी फास्ट स्पीड मिलेगी, बूटिंग टाइम बहुत अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अपने अगले कंपोनेंट की ओर, जो कि है HDD यानी हार्ड डिस्क के लिए हमने चूज़ किया है WD ब्लैक 2 टेराबाइट की, जो कि 9,800 रुपये की आती है। दोस्तों, 7200 RPM पे चलती है, और 5 साल की वारंटी के साथ आती है। 5 साल की वारंटी आप समझते हैं ना, बहुत होती है। नहीं तो नॉर्मल ड्राइव पर 1 TB की ड्राइव पर 2 साल की वारंटी मिलती है, जो अगला ख़राब हो जाती है। इस पर 5 साल की मिलती है, और ये ज़्यादा ही चलती है 5 साल।
ग्राफिक कार्ड के लिए हमने चूज़ किया है MSI का GeForce GTX 1080 Ti, जो कि 4K पे गेम को आराम से चला सकता है 60 फ्रेम पर सेकंड पर। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है और इसके बारे में आपको पता ही होगा, ज़्यादा बात करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ये किंग है, ये इससे बढ़िया कोई ग्राफिक कार्ड है नहीं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने अगले कंपोनेंट की ओर। उससे पहले इसका प्राइस बता देता हूँ। मेरे को 65,900 रुपये वेदांत कंप्यूटर पे, जो कि सही प्राइस है इसके हिसाब से, क्योंकि परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है इसकी। अगर आपको 4K पे गेमिंग करनी है तो इसके ये कार्ड आपको लिए मस्त है, लेना ज़रूरी है। दोस्तों अगला पार्ट है PSU यानी कि पावर सप्लाई। पावर सप्लाई के लिए हमने चूज़ किया है कोर्सेयर की RM-X सीरीज़ 650X RM-650X, जो कि फुली मॉड्यूलर है और दोस्तों 10 साल की वारंटी के साथ आती है। यानी 10 साल की वारंटी बहुत होती है। 10 साल तो आजकल इंसान का भी पता नहीं चलेगा, लेकिन 10 साल इसकी वारंटी मिलती है, जो काफ़ी अच्छी है। इसका प्राइस है 9,190 रुपये। हमारी बिल्ड के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें 6+2 पिन के 2 कनेक्टर हैं और 8 पिन के 2 कनेक्टर हैं। 24 पिन का 1 कनेक्टर है, 8 पिन का CPU कनेक्टर है और SATA केबल 6 हैं, मोलेक्स केबल 6 हैं। और आप इसमें अपने हिसाब से लगा सकते हैं। केबल मैनेजमेंट करने के लिए आपके पास बहुत सारा हेडरूम है, क्योंकि मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, तो जो आपको लगाना है पार्ट में वो केबल सिर्फ वही आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बहुत बढ़िया पावर सप्लाई है, मैं इसको रिकमेंड करता हूँ सभी बिल्ड के लिए, क्योंकि पावर सप्लाई कंप्यूटर की जान होती है, क्योंकि वही इसको पावर सप्लाई करती है पूरे कंप्यूटर में इलेक्ट्रिसिटी की। अगर कहीं भी कम ज़्यादा हो गई तो कंप्यूटर ख़राब हो सकता है। तो PSU चुनते वक्त कभी भी लोभ ना करें और अच्छा PSU। दोस्तों अगला पार्ट है हमारा कैबिनेट के लिए हमने धासु 8GB वाली धासु कैबिनेट चूज़ किया, जिसका नाम है क्रिस्टल सीरीज 460X 8GB। कॉर्सेयर की है ये। इसमें फ्रंट पैनल में भी ग्लास लगा हुआ है, साइड पैनल में भी ग्लास लगा हुआ है और दोस्तों देखने में तो बहुत ही मस्त लगती है। दोस्तों क्या बताऊं मैं आपको इसके बारे में। बहुत सारी इसमें SP120 के 3 फैन लगे हुए हैं और 3 फैन आप और लगा सकते हैं SP120 वाले, जो कि 8GB फैन है और पूरे बिल्ड को 8GB बना सकते हैं, क्योंकि हमारा मदरबोर्ड भी 8GB सपोर्ट करता है और कैबिनेट में 8GB हो जाएगी, तो देखने में बहुत ही मस्त लगेगा दोस्तों। और इसमें USB 3.1 का एक पोर्ट है और USB 3.0 का एक पोर्ट है। माइक्रोफोन इन और आउट का पोर्ट है, यानी आप माइक्रोफोन से इसमें आवाज़ दे सकते हैं और हेडफोन से सुन सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं। मॉनिटर के हमने चूज़ किया है आसूस का MG24UQ 24 इंच LED, जो कि IPS पैनल है, 4K है, यानी 4K दोस्तों 1080 पिक्सल से 4 गुना बड़ा। तो इस पर आप गेमिंग कर सकते हैं 4K। इसकी कीमत है 42,200 रुपये। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने अगले पार्ट। कीबोर्ड माउस के लिए हमने चूज़ किया है पूरा मास्टर डेवास्टेटर, जो कि कॉम्बो है, यानी कीबोर्ड और माउस दोनों है। इसकी कीमत है 2700 रुपये। गेमिंग का है ये, तो इससे आप पूरा मज़ा ले सकते हैं गेम खेलने का। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले कंपोनेंट की ओर, जो कि है गेमिंग हेडसेट के लिए हमने चूज़ किया है आसूस का सेरेब्रस गेमिंग, जो कि 3,194 रुपये का है। 2 साल की इसकी वारंटी है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने अगले पार्ट की ओर, जो कि है गेम पैड के लिए हमने चूज़ किया है लॉलीटेक का F310 USB वायर्ड गेमिंग कंट्रोलर, जो कि XY बटन और AB बटन के साथ आता है, जो कि बिल्कुल Xbox 360 की तरह काम करता है। बहुत ही बढ़िया है। 3 साल की इसकी गारंटी है दोस्तों। तो और इसका प्राइस है 1450 रुपये, ज़्यादा भी नहीं है इतना। और आपको लॉलीटेक का मिल रहा है कंपनी का वायर्ड, काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने लास्ट कंपोनेंट की ओर, जो कि है यूपीएस के लिए हमने चूज़ किया है APC का 1.1 kVA यानी 1.1 किलो वोल्ट एम्पियर का यूपीएस, जो कि 600 वाट यानी 600 वाट की पावर देता है। यानी आपका गेम अगर चल रहा होगा तो आपका सिस्टम बंद नहीं होगा, क्योंकि अगर कोई पावर सप्लाई अच्छी नहीं लगी होती है, यूपीएस कम वाट का होता है, तो गेम की वजह से जो लोड होता है तो वो बंद हो जाता है कंप्यूटर। लेकिन इससे कंप्यूटर बंद नहीं होगा, आपका गेम चालू रहेगा। आप उसे सेव कर सकते हैं और आराम से बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हमारी बिल्ड हुई ख़त्म और इसका मैं प्राइस बता देता हूँ 5,470 रुपये। टोटल कॉस्ट आपको बता